in parliament, opposition party members, they are raising lot of noises every day. Their behavior is very much unruly and uncalled for. Sometimes they behave in a very undemocratic way. In no way their behavior appreciable. Now Lok Sabha Speaker Om Birla has amended rules. Members cannot raise slogans during oath. Lok Sabha Speaker Om Birla has amended the oath-taking rules for members of parliament, prohibiting them from adding any remarks during their oath as members of the house. With some MPs raising slogans during oath as Lok Sabha members, Speaker Om Birla has given directions to add a new clause that specifies that a member shall not use any word or expression as a prefix or suffix to the form of oath or affirmation. Om Birla made amendments to direction 1 of directions by the speaker, and after clause 2, a new clause 3 has been added with effect from June 28. A member shall make and subscribe oath or affirmation, as the case may be, in accordance with the form set out for the purpose in the third schedule to the Constitution of India, and shall not use any word or expression or make any remark as a prefix or suffix to the form of oath or affirmation, the new clause states. The speaker had earlier expressed concern over members using words beyond the requisite text while taking oath and had said he will form a panel. During the oath taking in Urdu, AIMIM Chief Asaduddin Owaisi, who secured his fifth term from the Hyderabad constituency, expressed pride in his home state of Telangana, invoked B.R. Ambedkar and raised a Jai Palestine slogan, prompting a contentious reaction from the comment benches. Amit Malviya writes in X, as per extant rule, Asaduddin Owaisi can be disqualified from his Lok Sabha membership for demonstrating adherence to a foreign state, that is Palestine. Please note, watch this video clip. Some members had raised slogans like Jai Samvidhan and Jai Hindu Rashtra while taking oath. A member had also raised Jai Palestine slogan. Under the new rules, reactions can be taken against MPs to ensure that there are no deviations from the process, Parliamentary Affairs Minister Kiran Rijiju said. The first session of 18th Lok Sabha concluded on July 2. New members took oath and the House adopted motion of thanks to the President's address after a debate. Prime Minister Narendra Modi replied to the debate. Thank you for watching this video. Namaskar, my dear friends. Thank you. जो उसको लेकर विरोध हो रहा है सर, अभी देखिए जिन्होंने क्या क्या कहा नहीं कहा, जो सब आपके सामने है, सब बोल रहे हैं, क्या क्या नहीं बोल रहे हैं। हम क्या बोले, हम जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना, जय फलस्तीन, कैसा खिलाफ है, कैसा खिलाफ है, कैसा खिलाफ है, बताइए, बताओ कौन सा संविधान का प्रोविजन है।
पहुंचे तो आप कह रहे हैं हमने, अरे सब ने क्या क्या कहा वो जो सुन लीजिए ना। वो करते हैं उनको काम, उनका खाली विरोध करना है। छोड़िए ना, हम बोलने का बोल दिया, अब क्या है? आपने जो जो शब्द कहे थे उसको लेकर वो लोग आपत्ति जब, हाँ अब हम अब उनकी खुश करने के लिए क्यों बोलेंगे? आपने सुना नहीं अभी क्या क्या बोले जा रहा है? आपका ये बोलने के पीछे का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य क्या है भाई? मजलूम आवाम है। महात्मा गांधी ने फलस्तीन के बारे में क्या कहा था वो पढ़ लीजिए। बहुत बड़ा योगदान है लोकसभा सीट से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने एक बार फिर से विवाद खड़ा कर दिया है। मंगलवार को लोकसभा में सांसद पद की शपथ के दौरान ओवैसी ने जय फिलिस्तीन का नारा लगाया। ओवैसी ने जय भीम जय तेलंगाना के साथ साथ जय फिलिस्तीन का भी नारा लगाया। इसके बाद संसद और बाहर दोनों ही जगह उनके खिलाफ विरोध शुरू हो गया। असदुद्दीन ओवैसी के इस नारे पर सबसे पहले केंद्रीय मंत्री शोभा करंदलाजे ने एतराज जताया। जय भीम, जिस ओहदे को मैं संभालने वाला हूं इसके फराइज और वफादारी से अंजाम दूंगा। जय भीम जय मीम जय तेलंगाना जय फलस्तीन, तकबीर अल्लाहु अकबर। ओवैसी के जय फिलिस्तीन वाले नारे पर अब बवाल मचा हुआ है। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने ओवैसी के नारे पर आपत्ति जाहिर की है। उधर किरेन रिजिजू ने भी ओवैसी के संसद में फिलिस्तीन वाले नारे का विरोध किया है। इस देश के सांसद में पोत लेते वक्त जो जय पालिस्तीनी के नाम पर जो स्लोगन दिया गया ये बिल्कुल गलत है, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। एक तरफ कॉन्स्टिट्यूशन के नाम पर स्लोगन देते हुए दूसरा तरफ कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ ये स्लोगन देना और भारत में रहकर पालिस्तीना का गाना गाना बिल्कुल गलत है। एक मेंबर ने शपथ लेने के बाद जय फिलिस्तीन का नारा लगाया, मैं अभी इसको रूल्स के मुताबिक जो चेयरमैन है उनसे बात करता हूँ इसका क्या करना है, क्योंकि हम किसी देश का विरोध और किसी देश से दुश्मनी नहीं है, लेकिन भारत के सदन के अंदर किसी और देश का लेकर के जयकार करना ये मैं सही नहीं मानता हूँ। तो बीजेपी सांसदों ने ओवैसी के बयान के ऊपर कड़ी आपत्ति जाहिर करते हुए एक्शन की अब मांग की है। जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं, उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। जय हिंदू राष्ट्र, जय भारत। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जिंदाबाद, दीनदयाल उपाध्याय जिंदाबाद, अटल बिहारी वाजपेयी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। ओवैसी के बयान पर बीजेपी नेता टी राजा ने बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा ओवैसी को भारत माता की जय बोलने पर शर्म आती है। तो मैं ओवैसी को कहना चाहूंगा, भारत माता की जय बोलने में तुझे क्यों शर्म आती है भाई? जिस देश में खाता है, जिस देश में पीता है, भारत देश में राजनीति भी करता है और भारत माता की जय बोलने में शर्म आती है? और सांसद में शपथ किस प्रकार से ली जाती है? तुम तो नए नहीं हो और बोलने की आवश्यकता भी नहीं है, लेकिन फलिस्तीन की जय ये थोड़ा सोचने वाली बात है। तो वैसे आपको मैं सजेशन देता हूँ, एक बार चले जाओ फलिस्तीन, पता चल जाएगा कि फलिस्तीन में तुम्हारे जैसे लोगों की क्या औकात है। और ओवैसी की जय फिलिस्तीन के नारे पर सत्ता पक्ष ने सदन में हंगामा किया है।